যদি জেনারেল পব্লিক এ কফি সিরপটি খাইবে তাহলে বহুত ধরনের মানে জীবন কু বিপদ রহব जोटा कि बिक्री कले लाभ हो पारे किंतु ये जीवन सहित से खेलती 160टा बोतल 8टा कार्टून जाऊला आप विश्वास करूँ देखूँ जे 160टा बोतल जब मार्केट रे बिक्री होता केते जीवन प्रति क्षति होता जो कि आक्यूज पद्म लाभ बेहरा को आजीवन कारादंड देश शुणाई अपमिश्रित कफ सिरप बिकुले हो जातु सावधान कहीं आपण को भी हो पारे आजीवन कारादंड आम कहीं कथा कहूँ आज सेमिति एक केस राय प्रकाश पाई जे जो जो कफ सिरप बेपारी जन करते आजीवन कारादंड शुणाई भुवनेश्वर कोर्ट आम पाखे सरकारी वकिल अच्छा कथा आलोचना करवा। मो ना साई रंजन महानंदिया कैडर एडिशनल पीपी सेकंड एडिशनल सेशन जज कोर्ट भुवनेश्वर। सर जो आज जो राय प्रकाश पाइला सर से केबे थिला और से अभियुक्त जनक किए थे देखु घटनाटी घटी 12/5/2022 रे एसटीएफ आमर क्राइम ब्रांच गोटे सिक्रेट इनफर्मेशन पाइले जे आक्यूज पद्म लाभ बेहरा से बरमुंडारू मंचेश्वर को तार महिंद्रा सुप्रे गाड़ी रे 8टा कार्टून 160 बोतल कफ सिरप भेजाल कफ सिरप से 8टा कार्टून रे नहीं जाऊँगी इच कफ सिरप बोतल हूँ 100 ml से नहीं जाऊला जो थे कि आमर एसटीएफ रो टीम ताकू धइले 13/5/2022 सकाଳେ ताकू धइले धइला परे ताकू आमर भरतपुर थाना जेहेतु जाऊला भरतपुर थाना को से केस टी फरवर्ड करथिले ताकू से भरतपुर आईओ जे थिले केस रे सत्यव्रत गराचार्य एथिरे इन्वेस्टिगेशन करी चार्जसीट देइथिले आज मान्यवर सेकंड एडिशनल सेशन जज वंदना कर मैडम को कोर्ट रे आज आक्यूज पद्म लाभ बेहरा को आईपीसी दफा 274 रे जो एडल्ट्रेशन ऑफ ड्रग्स जोटा कहती भेजाल कफ सिरप रे ताकू आजीवन कारादंड देश एवं 50,000 टଙ୍କା जरिमाना शुणाई अनादय 50,000 हेल्ले आउ वर्षे सश्रम कारादंड भोगिया पड़ो। यही केस रे मोट 7टी साक्षी एवं आउ 7टी दस्तावेज को आधार करी मान्यवर कोर्ट आजीवन कारादंड देश शुणाई। यही केसटी आम ओडिशा रे प्रथम भेजाल कफ सिरप केस जो कि आक्यूज पद्म लाभ बेहरा को आजीवन कारादंड देश शुणाई जोटा कि आगुरी केबे हेई नथिला। सर जमी कहते कि आप ये जो प्रथम केस आजीवन कारादंड जो कफ सिरप अपमिश्रित कफ सिरप नहीं तो तांको वकील कौन तो जुक्ति बाड़ी तांको वकील देखु ये केस रे मेन हूँ आम एसडीटीआर जोटा कि एसडीटीआर माने आमर जो स्टेट ड्रग टेस्टिंग एंड रिसर्च लैबोरेटरी को ये कफ सिरप गुड़ा पठाई ये कफ सिरप सब जना पड़ता है सब भेजाल कफ सिरप तांकर जो केमिकल एग्जामिनर थिले तांकर एग्जामिनर रिपोर्ट कोर्ट रे से आमर आईओ प्रोड्यूस करथिले जोटा कि केमिकल एग्जामिनेशन जना पड़ता है ये कफ सिरप गुड़ा सब भेजाल कफ सिरप एटा अपमिश्रित कफ सिरप जदि जनरल पब्लिक ये कफ सिरपटी खाइबे ताले बहुत धरणर माने जीवन को विपद रहिबो जोटा कि यही मेन एविडेंस हूँ यार केमिकल एग्जामिनेशन रिपोर्ट आ केमिकल एग्जामिनेशन रिपोर्ट रे ये कफ सिरप गुड़ा सब भेजाल जना पड़ता। सर ये जो कफ सिरप मैंने बिक्री करती ये सब कहीं केमी भेजाल कर शुणु आज्ञा यहाँ सस्तार मिल जाऊँगी अपमिश्रित कफ सिरप जोटा कि बिक्री कले लाभ हो पारे किंतु ये जीवन सहित से खेलती आजिकल भेजाल कफ सिरप भेजाल मेडिसिन बहुत बिक्री होची मान्यवर कोर्टर यहाँ गोटे आदेश ये ऑर्डरटा जजमेंटा निहाती मुझे भावी आमर समाज को बहुत बड़ भल मेसेज जीव बड़ मेसेज जीव आउ सबू जी भेजाल मेडिसिन कि भेजाल कफ सिरप कर भीतर गोटे भय सृष्टि हम जे आबे भी सेमती अपमिश्रित से बिक्री करेंगे जदि बिक्री करेंगे ताल आजीवन तापाई दंड अच्छे आजीवन कारादंड भी हो पारे जमी केस हो पार। सर ये ओडिशा प्रथम थर निश्चित भाव में ओडिशा प्रथम थर केस जोटा कि कफ सिरप भेजाल कफ सिरप केस रे एते बड़ ह्यूज क्वांटिटी 160टा बोतल 8टा कार्टून जाऊला आप विश्वास करूँ देखूँ जे 160टा बोतल जब मार्केट रे बिक्री होता केते जीवन प्रति क्षति होता आज लोकों जीवन भी से चली जाऊँगी आम न्यूज रे भी पढ़ुचु तेणुक यहाँ निहाती भाव में यहाँ जुगान्तकारी माने जजमेंट मुझे आमर ओडिशा को। सर आम माध्यम जो अच्छा जो कफ सिरप बेपारी अच्छा जो मैंने अपमिश्रित कर बिक्री कर कौन मेसेज निहाती भाव में से अपमिश्रित कर जो कफ सिरप भाई मैंने बिक्री कर मैंने निश्चित गोटे छनका पशिब जे एमती आउ केबे आमे बिक्री करूनी कारण ये गोटे डर रे आजीवन कारादंड भी हो पारे जमी केस रे हो पारछि जानी शुणी आनती ना देखो जानी शुणी करती कारण से सहजरे कम
टंकार मिल जाए अपमिश्रता आउ जोटा कि ओरिजिनल गुड़ा जो बहुत रेट अपमिश्रित हेल्ले बहुत कम टंकार बिक्री हो लोक भी जापाना से लोक जानवे कमी गोटे मेडिसिन स्टोर कफ सिरप देले से किणी दौरान कि अपमिश्रित जापाना पी दौरान जोटा कि जीवन प्रति विपद रोचे जोटा कि यहाँ गोटे बहुत भल मेसेज जीव आम समाज को जे कफ सिरप मामलें आम ओडिशा फास्ट टाइम गोटे आजीवन कारादंड हो पार्टी आक्यूज को निश्चित भाव शुणुले कौ भाव में जड़े कफ सिरप जो बेपारी अपमिश्रित बेपारी कौ भाव आजीवन कारादंड होती जितेबाला 2022 मसीह से नहीं जाऊे माड़ी बसला एसटीएफ आ एसटीएफ माड़ी बसा सी जेल थे आज तार राय प्रकाश पाई आम कहीपर ये जो जितेबाला निशा बेपारी रही ये जो निशा बेपारी जो कह अपमिश्रित निशा बेपारी रही जो कफ सिरप बिक्री कर बड़ मेसेज जीव आउ ये ओडिशार प्रथम थर पर एमती एक राय प्रकाश पाई आउ निशा बेपारी जो कफ सिरप जो अपमिश्रित निशा बेपारी रही से बड़ कार्यानुष्ठान नि ये सीधा सड़क कहते भुवनेश्वर भिडियो जर्नालिस्ट देवाशीष हरे कृष्ण गिरी प्रतिदिन टीवी।